चलो मैं सोने का बिस्कुट इस तरबूज में छुपा देता हूँ। तो बताओ सबसे पहले कौन खेलेगा? मैं खेलूंगी। सबसे पहले हमारा सल्लू भाई खेलेगा। मैं लूंगा ये बीच वाला। चलो इसको फाड़ कर देखता हूँ क्या निकलता है। अरे इसमें तो पर्ची निकला है और इसमें लिखा है मम्मी बनाया जाएगा। तो ये ले बन जा सल्लू भाई मम्मी। अरे यार मेरा दम घुट रहा है, खोलो जल्दी इसको। मैं उठाऊंगी इन दोनों में से ये वाला। मुझे लगता है सोना मैं ही जीतूंगी। अरे इसमें तो पर्ची निकला और इसमें लिखा है 1 लाख की पेंटिंग मिलेगी। तो ये ले अपनी पेंटिंग। चलो मैं देखती हूँ पहले किसमें है सोना। लगता है इसमें है सोना। ये ले मेरा 2.5 किलो का हाथ। दम लगा के हाय सा। अरे बाप रे, मैं सोना जीत गई।